क्या हुआ? आँख दिखाता है मादरजात। मेरी बंदर जैसी शक्ल है। अब आप पूछोगे कि तुम कितना पैसा कमाते हो, जितना आपकी बेटी एक महीने में एक हफ्ते में उड़ाती है उससे ज़्यादा क्या, उससे कम का ही खर्चा है मेरा। अब्बू आ रहे हैं। हेलो, हैं? बारिश हो रही है? तुम्हारे उधर बारिश हो रही है? हाँ, मेरे पास भी बारिश हो रही है भाई। छाता लगी लगाना, छाता लगाना। हाँ, बहुत तेज की बारिश हो रही है। मैं तो थोड़ा थोड़ा भीग गया हूँ, लेकिन अभी छतरी लगवा रहा हूँ अपने छोटे वाले भाई से। हाँ, जल्दी लगा दीजिए। अब मैं छतरी के अंदर हूँ, बिल्कुल अंदर हूँ, एकदम कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अभी मैं बिल्कुल नहीं भीग रहा। आई लव यू। ठीक है, चलो, ओके। अब मैं नहीं भीग रहा बाबू। लव यू टू। ठीक है, बंद रखो। तो समझा कैसा लगा मेरा मजाक? वीडियो कॉल करने के लिए कैसे लोग रहते हैं यार। अरे राहुल भाई, उदास क्यों इतना? भाई यार मम्मी की तबीयत खराब थी, पैसों की बहुत ज्यादा जरूरत है। अरे मेरे भाई, तूने प्रोबो का नाम नहीं सुना? नहीं भाई, क्या? प्रोबो एप्लीकेशन, जहाँ पे आप अपने दिमाग का इस्तेमाल करके सवालों के जवाब देके पैसे कमा सकते हो। अच्छा भाई, करना कुछ नहीं, सिर्फ सिंपल से सवालों के जवाब देने और आपको गेम से रिलेटेड, फाइनेंस, मार्केटिंग से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपको उनको यस या नो में जवाब देना है और आप जीत सकते हैं खूब सारे पैसे। जैसे गंगूबाई मूवी है, मार्च के एंड तक 150 करोड़ रुपए कमा पाएगी या नहीं, इसमें आपको यस या नो में जवाब देना होगा। अगर आपका सवाल सही होता है तो आपको मिलेंगे पैसे, और ये पैसे आप विड्रॉ कर सकते हो यूपीआई, पेटीएम के थ्रू। दोस्तों, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाइए, डाउनलोड कीजिए, और अगर आप वहाँ से डाउनलोड करें तो आपको मिलेंगे पूरे 50 रुपये, और आप डेली के 7 से 8 हज़ार रुपये तक कमा सकते हैं। यहाँ तक लोगों ने 5 लाख रुपए तक कमाए हैं। इस ऐप के 4 मिलियन से ज़्यादा एक्टिव यूजर्स हैं, और ये इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन अर्निंग ऐप है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए डाउनलोड कीजिए और तुम भी डाउनलोड करो और पैसे। मैं तो भाई अभी जा रहा हूँ। क्या हुआ? मेरी बंदर जैसी शक्ल। अरे नहीं यार, रुको जरा। कुत्ते जैसी शक्ल है? नहीं, मेरी बंदर जैसी है। ये तुमने सही और नहीं, बस मेरी नहीं है। अरे मैं बता, घर जाके बात कर लेंगे। मैं बता तो रहा हूँ तुम्हें। बस मेरी ठीक है, लगता है ना, कोई बात नहीं ना। मेरी नहीं, तुम्हारी बंदरी जैसी शक्ल है, जब ही तुम्हें पटाई मैंने। हेलो अंकल, नमस्ते। चलो काम की बात पे आते हैं। अब आप पूछोगे कि तुम कितना पैसा कमाते हो, जितना आपकी बेटी एक महीने में एक हफ्ते में उड़ाती है उससे ज़्यादा क्या, उससे कम का ही खर्चा है मेरा। ज़्यादा नहीं है। जितना आपकी बेटी एक महीने में उड़ाती है उससे कम खर्चा मेरा होता है। हैं? डॉन को पकड़ना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। डॉन नहीं हूँ मैं विमल पान मसाला खाता हूँ। विमल पान मसाला खा के बोलता हूँ जुबा केसरी। आप भी बोलो जुबा केसरी। खाओ विमल पान मसाला। आप विमल नहीं खाते हो? चलो कोई बात, मैं तो खाता हूँ।